तो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मनीष और फ्रेंड्स आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ फोर्ड फिएस्टा TDCi डूराटॉर्क डीजल इंजन के बारे में। तो फ्रेंड्स आज मैं करूँगा इसकी फैन वेल्ट अल्टरनेटर जो वेल्ट होती है इसको रिप्लेस। तो इसमें ये पूरी टोटल एक ही वेल्ट होती है, अल्टरनेटर वेल्ट, इसकी पावर स्टीयरिंग बेल्ट, AC कंप्रेसर वेल्ट। तो ये पूरा टोटल एक ही वेल्ट होती है। इसमें एक टाइमिंग बेल्ट होती है वो अलग है। तो आज मैं उसको रिप्लेस करने वाला हूँ। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ ये हमें किस तरीके से इसमें रिप्लेस करनी चाहिए और किस कंडीशन में ये बेल्ट हमको रिप्लेस करनी चाहिए। तो ये है इसका न्यू बेल्ट। ओके, तो इसकी नई बेल्ट है। तो ये आप इसमें नंबर देख सकते हैं 6PK 1705। तो 6PK का जो मीन्स होता है फ्रेंड्स, ये 1 2 3 4 5 6। तो ये 6 लाइन की बेल्ट होती है, इसको हम 6PK बोलते हैं। और आप इसकी पुरानी बेल्ट को देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ से बिल्कुल इसका जो ग्रिप है बिल्कुल गायब हो चुका है, टूट चुका है और बिल्कुल सूख चुकी है बेल्ट, तो चटक रही है। तो इस कंडीशन पे ये बेल्ट फ्रेंड्स हमें रिप्लेस करनी चाहिए, नहीं तो ये आपको कभी भी आपकी जो कार है उसको कभी भी आप ये ब्रेक डाउन कर सकती है। तो इस कंडीशन में आपको ब्रेक जो इसकी बेल्ट है इसको रिप्लेस करनी होती है। तो इसकी पुरानी बेल्ट है और ये मैं इसकी नई बेल्ट है इसमें रिप्लेस करने वाला हूँ। तो अभी मैंने पुरानी बेल्ट जो है इसकी वो मैंने उतार दी है। तो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ ये हमें किस तरीके से इसमें रिप्लेस करनी है। तो ये है इसकी पावर स्टीयरिंग पुली। ओके फ्रेंड्स, और इसके जस्ट नीचे है इसका ये अल्टरनेटर गियर, इसकी अल्टरनेटर पुली है। और इसके जस्ट नीचे है इसका AC की पुली। तो फ्रेंड्स ये इसकी AC की पुली है और ये इसकी मेन शाफ्ट है, क्रैंक शाफ्ट की डैम्पर पुली है। ओके, और इसके ऊपर फिटिंग है इसमें इसके आइडलर बेयरिंग। तो अभी हम इसको फिटिंग करेंगे। तो एक आइडलर गियर ये है इसका और एक आइडलर इसके ऊपर है। तो अभी हम इसका राउंड लगाते हैं फ्रेंड्स, और राउंड लगाने के बाद मैं आपको बताने वाला हूँ ये हमें किस तरीके से इसमें फिटिंग करनी है। तो स्टार्ट करते हैं इसको फिटिंग के लिए। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये बेल्ट इसको इजीली फिक्स करना है तो उसके लिए आप इसका जो हेडलाइट है आप इसको ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसमें हेडलाइट में 2 स्क्रू होते हैं और एक स्क्रू आपको इसका बम्पर का खोलना होता है। इस तरीके से आप इसकी हेडलैम्प को निकाल करके इजीली आप इसकी बेल्ट को फंसा सकते हैं। तो अभी मैं इसकी हेडलाइट ओपन करता हूँ, उसके बाद मैं इस बेल्ट को लगाऊंगा। तो इस तरीके से ये आपको फिटिंग करनी है। ओके फ्रेंड्स, ये आपको इसके वायरिंग के जो हेडलाइट के सॉकेट है बल्ब के, तो ये अभी आपको सॉकेट हटाने होते हैं। तो फ्रेंड्स ये है BMW। तो नेक्स्ट वीडियो आपका इसके लिए अपलोड होने वाला है। तो इसका मैं खोलने वाला हूँ टाइमिंग। ये कार स्टार्ट नहीं हो रही है, तो इसके लिए भी मैं आपको बताऊँगा। इसका हम ट्रांसमिशन और इसका जो टाइमिंग है उसको खोल करके इस कार को प्रॉब्लम इसका डायग्नोस करेंगे। तो ये है BMW X1। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो आपके लिए इसका आ रहा है और यह है फोर्ड फिएस्टा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आपको इसमें जो बेल्ट है इसको इंस्टॉल करना है। तो अभी हम सारे गियर्स पर इसके राउंड्स हैं उसको फिटिंग कर देते हैं उस तरीके से। उसके बाद हम इसको एडजस्ट करते। तो फ्रेंड्स अभी मैंने जो बेल्ट है उसको अभी कम्प्लीटली पूरा फिटिंग नहीं किया है। अभी मैं आपको राउंड इसका दिखा देता हूँ। ये आपको पावर स्टीयरिंग मोटर है। तो इससे जो इसका बेयरिंग है, इसका गियर है, उस पर से आप सीधे आपको लेना है इसके आइडलर बेयरिंग पर राउंड। आइडलर बेयरिंग से फिर आपको ऊपर अल्टरनेटर गियर पर राउंड लेना है। अल्टरनेटर गियर से फिर सीधे आपको AC कंप्रेसर, AC कंप्रेसर से सीधे फ्रेंड्स आपको डैम्पर पुली क्रैंक शाफ्ट की, क्रैंक शाफ्ट है। फिर आपको इसमें एक और आइडलर है, आइडलर बेयरिंग प्लास्टिक का, वहाँ पर लेना प्लास्टिक आइडलर से ये आपको पावर स्टीयरिंग मोटर। इस तरीके से ये आपको उसमें राउंड देना है। और आपको बेल्ट लूज करने के लिए ये फ्रेंड्स इसमें 14 नंबर का स्पैनर होता है, ये आपको 40 mm का। तो ये आप इस तरीके से इस एडजस्टर पर लगा करके 15 नंबर का आपको स्पैनर इसमें फिक्स करना है। 15 नंबर स्पैनर आप इस तरीके से आप इस पर लगा करके इसको नीचे पुश करना है। तो नीचे जब आप इसको पुश करेंगे तो बेल्ट लूज कर देगा। ओके, इसको आपको नीचे पुश करेंगे तो बेल्ट ढीला हो जाएगा। उसको लूज करने के बाद आपको बेल्ट आप इजीली इसमें फिक्स कर सकते हैं। तो अभी देखिए मैंने इसमें आइडलर पर हल्का सा लगा दिया है बेल्ट। तो अभी मैं इसको पूरा फिक्स कर देता हूँ। ओके, और फिर मैं आपको इस कार को स्टार्ट करके भी चेक कराऊंगा। तो फ्रेंड्स कंप्लीटली इस कार की जो बेल्ट थी वो हमने पूरा प्रॉपर्ली सही ले ली है, बिल्कुल राउंड। ओके, तो हम इस कार को स्टार्ट करके चेक करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स इसको। पाइप निकला हुआ। तो फ्रेंड्स जिस तरीके से हमने इसकी बेल्ट चढ़ा दी है और हमने आपको स्टार्ट करके दिखा दिया। ओके फ्रेंड्स, तो मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करना ना भूलें। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू।